जिंदा पे छुआ है 35 साल में छुआ है मुरादा 50 साल में तायात बने थे बंदा यार इधर से पकड़ लो ना कौन है आगे कौन है यार इसी को मैंने बोला बोर्ड में देखो आवाज जुड़ा यार अस्सलाम वालेकुम संगत उम्मीद करना तुसा ठीक हो सो अल्हम्दुलिल्लाह तुम्हारी दुआएं नाल असां ही ठीक है से माशाल्लाह छत खुल गई है छत की सफाई थी की है और बिजली वाला काम चालू करना पाए तो अब दिखने से और बिजली वाले को पूछते भी ऐसे भी कदम तक काम मुकम्मल कर दे से अस्सलाम वालेकुम राशिद भाई आज माशाल्लाह काम चालू की थी पियो कड़न तक काम मुकम्मल कर दे सो 2-3 दिन में हो जाएगा हाँ यार इसकी चाल मुकम्मल कर और फिर प्लास्टर की सेटिंग करें गाड़ी तो आती नहीं है इसको चलाने अरे तुम्हारी वीडियो बनती है तुम्हारे को कुछ बोलता है किसकी लड़की को बोला इस लड़के का क्या नाम है दोस्त को बोल मासूम बराबर आले बनाने में भाई मैंने उसको बोला है बच्ची को क्या चीज मासूम ही है यार कलम वाला ये सारे पॉइंट साफ करने बदन